सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का कंप्लेन में आया है। 7 केजी का वॉशिंग मशीन है, इनका कंप्लेन में आया है। कंप्लेन ये है जो वॉश वाले है वो जब चलाते हैं तो बहुत तेज आवाज़ करता है, ढक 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 आवाज़ करता है। तो ये आपको जो सामने दिख रहा है ये गियर बॉक्स बोलते हैं इसे, ठीक है। वो गियर बॉक्स खराब होने का कारण जब आवाज़ कर रहा है बहुत तेज़ ढक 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 आवाज़ कर रहा है। तो मुश्किल नहीं है, अभी चेक कर लेते हैं। अब इनको करना ये है कि जो गियर बॉक्स है वो चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज करने के लिए सबसे पहले पल्सेटर खोला जाता है, ठीक है। पल्सेटर खोल लेते हैं। काफ़ी पुराना मशीन है तो हो सकता है पल्सेटर में भी गंदा हो, क्योंकि साफ़ तो करते नहीं है। अब देखिए किस तरह गंदा है ना। कपड़ा वपड़ा सारा जितना भी सब इसी में फंसा हुआ रहता है, डस्ट भी फंसा हुआ रहता है। तो कम से कम ये वाला जो है 3 महीना 4 महीने पे एक बार खुलवा के क्लीनिंग करवा लीजिए, ठीक है। तो उससे क्या है कि कम ख़राब होगा मशीन। अब इसको खोल लिए हैं, अब चेंज कर लेते हैं। चेंज करके उसके बाद आपको नया वाला दिखाते हैं, ठीक है। ये 4-5 मिनट रहता है, बढ़िया से उसको खोलना पड़ता है। खोल लिए। अब देखिए ये जो लगा हुआ है ये नया लगा है गियर बॉक्स, ठीक है। अब ये गियर बॉक्स नया लग गया, वो